नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज 11। बिहार सरकार एक तरफ शिक्षा को लेकर बड़े बड़े दावे करती है और उसके साथ साथ वादे भी करती है, लेकिन इन दावों और वादों की आज हम आपको जमीनी हकीकत बताएंगे। ये रिपोर्ट देखिए। सूबे की सुशासन सरकार ने नारा दिया था, पढ़ेगा बिहार तो बढ़ेगा बिहार। लेकिन साहब, तस्वीरें आपको बता देंगी कि कैसे पढ़ रहा है बिहार। एक तरफ सूबे की सुशासन सरकार नारा देती है कि पढ़ेगा बिहार तो बढ़ेगा बिहार, लेकिन दूसरी तरफ बिहार के सहरसा की ये तस्वीरें शिक्षा विभाग के सारी पोल खोल रही है। ये तस्वीरें सहरसा जिले के नौहट्टा प्रखंड अंतर्गत मोहनपुर पंचायत के मध्य विद्यालय मोहनपुर की है, जहां एक तरफ बच्चों को ललक है अपना भविष्य बनाने की, तो वहीं दूसरी तरफ सरकार और शिक्षा विभाग को चिंता है तो सिर्फ और सिर्फ कुंभकर्णी निद्रा में सोने की। और ये हम नहीं कह रहे, ये तो तस्वीरें बता रही हैं कि अगर सरकार और शिक्षा विभाग कुंभकर्णी निद्रा में नहीं सोती तो आज ये बच्चे किसी छत के नीचे पढ़ाई करते रहते और अपना भविष्य बना रहे होते। मध्य विद्यालय मोहनपुर में ना तो मेन गेट है और ना ही स्कूल के अंदर किसी रूम में गेट है। जिस स्कूल में विद्यार्थी की उपस्थिति होनी चाहिए थी, वहां अब कुत्ते और बकरियां सोती है और उधर जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने घर में चैन की बांसुरी बजाते हैं। लोगों का कहना है कि इस स्कूल में ना तो शिक्षक समय पर आते हैं और ना ही बच्चों को ढंग से पढ़ाया जाता है। स्कूल की तस्वीरें सरकार और शिक्षा विभाग के बड़े बड़े दावों और वादों की जमीनी हकीकत बता रही है और ये पूछ रही है कि हे नेताओं, हे अधिकारियों, हे शिक्षकों, तुम्हें किसने हक दिया इन बच्चों के भविष्य के साथ खेलने के लिए और तुम्हें किसने हक दे दिया इन बच्चों के भविष्य को बिगाड़ने के लिए। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज 11। टोटल कुल कितने टीचर अभी आए हुए हैं? 7-8 लोग। अटेंडेंस दिखाइए कितना बना हुआ। निकालिए। टीचर दिखा रहे हैं आए हुए हैं, आप बोल रहे रास्ते में हैं। हाँ, अभी तक नहीं पहुंचा है। तो अभी इससे पहले आप बोले 8 टीचर आए हुए थे। नहीं, अभी तो फिलहाल नहीं पहुंचा। आप खुद पहले देखिए। स्कूल का इस तरीका का हालत है, इसमें बच्चा बैठेगा, पानी छूटा है। क्या बोले? पहले का विद्यालय नहीं है बना हुआ। अटेंडेंस बन गया होगा? नहीं। कितना टाइम हुआ सर? अभी तो बच्चे का अटेंडेंस बनने का टाइम क्या है? टाइम 12 बजे तक बनता है। बच्चे लेट से आते हैं बारिश के समय। टीचर कितने बजे तक यहाँ उपस्थित होते हैं? 10 बजे। अभी 12 बज रहा, तो अभी तक 3 टीचर उपस्थित हैं। न्यूज 11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।